हेलो फ्रेंड्स, हमारे पास है रेडमी 6A का बैटरी, जिसका बैटरी कनेक्टर जो है कि ख़राब हो चुका है। इसको हम लोग सही करेंगे, देखेंगे कैसे सही होगा। बिल्कुल आसान तरीके से देख लीजिए फ्रेंड्स। ये बैटरी कनेक्टर ख़राब हो चुका है, बैटरी यहाँ से उखड़ चुका है। इसमें हम लोग दूसरा लगाएंगे। देखिए फ्रेंड्स, ये वाला इसमें लगाएंगे बिल्कुल आसानी से। चलिए फ्रेंड, देखते हैं इसको कैसे सही होगा। फ्रेंड्स, सबसे पहले इस पे थोड़ा थोड़ा आयरन की मदद से सोल्डिंग कर लेंगे। फ्रेंड्स, सोल्डिंग करते समय ध्यान दीजिएगा कि ये जो पिन है आपस में शॉर्ट ना हो। फ्रेंड्स, ये हमारा हो गया है। अब हम फ्रेंड्स इस पर भी थोड़ा थोड़ा हम सोल्डिंग कर लेंगे ताकि ये अच्छी तरह से लग जाए इसमें। फ्रेंड्स, देखिए इस पे हमने सोल्डिंग कर लिया है। अब इसको हम बैटरी में लगाएंगे। फ्रेंड्स, एसएमडी है, एसएमडी से हम लोग लगाएंगे। फ्रेंड, एसएमडी को यहाँ पर रख देंगे किसी चीज़ से दबा करके। और फ्रेंड, एसएमडी को चालू करेंगे और हीटर को 350 पर करेंगे, एयर को 4 पर। और फ्रेंड, जैसे हम कर रहे हैं वैसे ही करिएगा। देखिए फ्रेंड्स, हमारा लग गया है। फ्रेंड, इसको आराम से हटाएंगे। फ्रेंड्स, आपको एक काम बहुत सावधानी से करना है और आराम से करना है। देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा लग गया है। अब इससे हम देखेंगे मोबाइल चालू हो रहा है कि नहीं। देखिए फ्रेंड्स, मोबाइल चालू हो गया।
फ्रेंड्स चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लें। इसी तरह से मोबाइल रिपेयरिंग, सॉफ्टवेयर, हार्डवेयर से संबंधित वीडियो देखने के लिए देखिए फ्रेंड्स, मोबाइल पूरी तरह से चालू हो गया है। थैंक्स फ्रेंड वीडियो देखने के लिए।